प्यारी क्यों आया हूँ मैं शॉपिंग के लिए, जो ग्रॉसरी वगैरह होती है। तो यहाँ पे वज़ेख रिवर को देखें जो इस वक्त ऊंचे दर्जे के सैलाब के ऊपर है टॉरेंशियल रेन्स की वजह से। मैं सोचे चलें इसको थोड़ा सा पिक्चराइज किया जाए। और यहाँ पे साइफन है, यहाँ से ट्रिब्यूटरी निकलती है सैराब करने के लिए। बस ठीक है, ऑल द बेस्ट।